ये जी हमने एक पेड़ लिया है। इसमें हमने इसको बिल्कुल खिड़की के साथ, ताकि गर्मियाँ आगे आ रही तो इनको क्रॉस जो है वो हवा लगे, लिया है। पहली दफ़ा लिए हैं ये, मुझे ये खूबसूरत लगे। ब्लैक फेस करीब से इनको दिखाते हैं। तो देखते हैं कि आगे सीज़न पे आने पे क्या रिज़ल्ट देते हैं। अभी तो सीज़न ऑफ है। कंफर्म मेल एंड फीमेल है। जितनी भी निशानियां बताई जाती हैं वो इनमें पाई जाती हैं।